हेलो गाइस, देखो मैं आलू को मैश कर लिए हैं और इसकी मैं पहले फ्राई करूँगी आलू को अच्छे से। और इसमें प्याज और धनिया वगैरह सब डाल दिए हैं। अब इसका आटा गूँथ लेंगे। तो ऑयल रख दिए हैं कढ़ाई पे। अब इसकी भी लोई बना के इसमें स्टफ़ कर देंगे। इसकी बना लिए हैं पूड़ियाँ। अब तेल हो गया है, अब इसमें डाल दिए हैं पूड़ियाँ। पूड़ियाँ रेडी हो गई। आप लोग भी इसको ट्राई करिए। आलू को बॉईल करके फिर इसमें स्टफ़ करो और अच्छे से सौंफ सब कुछ डाल डूल के अच्छे से बनाइए। बहुत अच्छे से बनती हैं। और ये वीडियो लास्ट तक देखना। पसंद आए तो लाइक सब्सक्राइब